एक छोटे से गांव में रघु नाम का युवक रहता था रघु की मेहनत में था लेकिन एक बहुत बड़ी कमी थी वह समय की कीमत नहीं समझता था सुबह देर तक सोता काम को टालता रहता और सोचता अभी बहुत समय है बाद में करोड़ लूंगा उसके पिता एक किसान थे उन्होंने कई बार समझाया बेटा समय एक बार चला गया तो लौट कर नहीं आता जो हर पल की कीमत समझता है वही सफलता पाता है लेकिन रघु को यह बातें सुनकर आती वह कहता पिताजी एक दिन में भी अमीर बनूंगा पर अभी तो जवान हो आराम करने दो एक दिन गांव में राजा के दूत आए और घोषणा की राजा जी अब अपने नए महल के निर्माण के लिए काबिल मजदूर और कारगर लोगों की तलाश कर रहे हैं जो भी तीन दिन में राजधानी पहुंचेगा उसे काम और अच्छा इनाम मिलेगा पूरा गांव उत्साहित हो गया लोग तुरंत निकल पड़े रघु ने सोचा तीन दिन में तो बहुत समय है मैं कल जाऊंगा पहले दिन उसने सोने का आनंद लिया दूसरे दिन दोस्तों के साथ घूमता रहा और तीसरे दिन सुबह निकला लेकिन रास्ता लंबा था गर्मी ज्यादा थी वह शाम तक शाम तक थक गया जब तक वह राजधानी पहुंचा राजा ने मजदूर चुन लिए थे राजा के मंत्री ने कहा माफ करना यो देर से आए हो जो समय पर आया उसी अवसर मिल गया रघु मायूस होकर वापस लौट आया गांव लौटते समय रास्ते में उसने देखा वही लोग जिसने जिसके साथ वह खेल खेला करता था अब अपने नए काम से खुशी किसी ने नया घर बना लिया किसी ने नया घर बना लिया किसी ने गाय खरीदी रघु को भीतर से झटका लगा वह सोच सोचने लगा अगर मैं समय पर चल पड़ा होता तो आज मेरी किस्मत भी बदल गई होती घर पहुंचने पर अपने पिता खेत में काम कर रहे थे रघु ने कहा पिताजी मैंने आपकी बात नहीं मानी अब समझ आया कि समय की कीमत क्या होती है पिता मुस्कुराए और बोले बेटा देर कभी नहीं होती बस अब से हर पल का सही उपयोग करना सीखो उस दिन से रघु ने अपने जीवन की दिशा बदल दी वह रोज सुबह जल्दी उठने लगा खेतों में मेहनत करने लगा समय का सही उपयोग करने लगा कुछ ही महीनों में उसने इतना अनाज उगा कि गांव में उसका नाम होने लगा रघु अब एक सफल व्यापारी बन चुका था लोग उससे सलाह लेने आए थे वह हर किसी से कहता समय सबसे बड़ा गुरु है जो उसे पहचान लेता है वो हर मंजिल पा लेता है समय किसी का इंतजार नहीं करता जो आज का काम कर कल पर टालता है वह अवसर के साथ अपना भविष्य भी खो देता है समय की कीमत वही जानता है जिसने उसे खो कर देखा है